ऑनलाइन वीडियो डिक्शनरी वर्डीज इन हिंदी में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा लीजिए ताकि ऐसी वीडियोस और मिले। हमारी वेबसाइट पर जाकर के भी ऐसी जानकारियां आप पा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। हॉन्क कई बार किसी गाड़ी के पीछे, बाइक के पीछे या कहीं पर किसी फ़ोटो के अंदर, किसी आइकन के अंदर, किसी इंडिकेटर के ऊपर आपने देखा होगा हॉन्क, HONK, हॉन्क। तो देखिए हॉन्क का मतलब आखिर होता क्या है। हॉन्क का मतलब होता है हॉर्न बजाना, काऊं काऊं करना, भोंपू बजाना, कैं कैं करना, या फिर आपके सामने पें पें करना, या ज़्यादा किसी के पीछे अगर गाड़ी के पीछे लिखा हुआ है तो वो लिख रहा है कि हॉन्क मत करो, डोंट हॉन्क, यानी हॉर्न मत बजाओ। कई बार सीधा हॉन्क लिखते हैं, यानी अगला कह रहा है कि हॉन्क करो यानी हॉर्न बजाओ ताकि मुझे पता चले और आप साइड से निकल सको। तो इस तरह से हॉन्क का मतलब होता है कां कां करना, कौं कौं करना, शोर मचाना, आवाज़ करना, पोंपो बजाना, हॉर्न बजाना। तो इस तरह का मतलब होता है हॉन्क, या फिर भौंकना भी हो सकता है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना दोस्तों के साथ।